وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. اور کہہ دے حق آ گیا اور باطل بھاگ گیا، یقیناً باطل بھاگ جانے والا ہی ہے. ہمارے پاس سے یہ دوست ہیں بابا جی کے نام سے. جی بابا جی صاحب، آپ نے کیا سوال ہے میرے بھائی؟ میری آواز آ رہی ہے آپ لوگوں کو؟ جی بالکل آ رہی ہے میرے بھائی. جی تو ایک سوال ہے، اور سوال کے ساتھ ہی پھر میں نے اسکرین شیئر کر دینی ہے، اور اسی سے پھر میرا اگلا سوال ہوگا. پہلا سوال ہے یہ کہ جو حیات النبی کتاب ہے وہ آپ لوگوں کی ہی ہے؟ حیات النبی کتاب ہے جو آپ لوگوں کی ہے؟ جی محترم اپنا مکمل سوال کریں. آپ بات یہ ہے حیات النبی جو کہ مرزا قادیانی پہ جو اس کے قریبی ساتھی نے لکھی ہے، اس کی حیات پر، اس کی سیرت پر، وہ آپ لوگوں کی ہی ہے؟ آپ لوگ اس کو اوتھینٹک مانتے اپنے لیے؟ میرے بھائی، میرے محترم، آپ کا جو سوال ہے اس کو کریں. یہ جو ہے نا اوتھینٹک مانتے ہیں کیا؟ وہ کتاب ہماری ویب سائٹ پر موجود ہے. جی آپ لوگوں کی ویب سائٹ پر موجود ہے، اور مائنڈ روسٹر میر صاحب کا جو بلاگ ہے میں نے وہیں سے وہ ڈاؤن لوڈ کی ہے. اچھا پہلی بات تو یہ ہے میری بات سنیں. مائنڈ روسٹر میر صاحب جو ہے نا، سلیم میر بھائی، ان کی جو ویب سائٹ ہے یہ ہمارے، یہ کہہ لیں کہ ان کی اپنی کاوش سے ہے. ان کی کسی کتاب کا میر جو ہے سلیم میر بھائی کی ویب سائٹ پہ ہونا اس بات کی علامت نہیں ہے کہ وہ جماعت کی اتھنٹک کتاب ہے. جماعت کا جو اتھنٹک جو ویب سائٹ ہے اس کا ایڈریس آپ کو پتا ہے میرے بھائی؟ جی بہت اچھے سے پتا ہے اس کا. آپ کو بہت اچھی طرح پتا ہے. اچھا تو وہاں پر میں نے جب سوال کیا تھا تو میں نے آپ کو یہ کہا تھا کیا جماعت کی ویب سائٹ پر یہ کتاب موجود ہے، تو کیا آپ میرا سوال سمجھ گئے تھے کہ نہیں سمجھے تھے؟ کب کہا آپ نے؟ جی کب کہا میں نے جماعت کی ویب سائٹ پر آئی ہے؟ میں نے ابھی آپ کو یہ پوچھا تھا کہ کیا یہ کتاب جماعت کی ویب سائٹ پر موجود ہے. جماعت کو چھوڑے، جماعت کی ویب سائٹ کو چھوڑے، اگر یہ جماعت کی آپ لوگ اوتھینٹک نہیں مان رہے. جی جی آپ سوال مکمل کریں. اوتھینٹک ابھی ہم آپ کو بتا دیتے ہیں اوتھینٹک ہے کہ نہیں. آپ سوال مکمل کریں اپنا سوال. چلو جو کتاب ہے حیات النبی جو آپ لوگ کی ہی ہے، آپ لوگ کے جو مرزا قادیانی صاحب کے، میرے بھائی آپ کی آواز ڈوبتی جا رہی ہے، تھوڑا سا اونچا بولیں. اچھا آواز کو چھوڑیں. یہ جو مرزا قادیانی کے متعلق جو کتاب ہے حیات النبی، تو اسی سے میں ذرا اسکرین شیئر کر دیتا ہوں، پھر آگے اپنا میں سوال کر دیتا ہوں اگر اجازت ہو. ٹھیک جی فرمائیں. آپ شیئر کر رہے ہیں اسکرین کو؟ جی جی. اچھا یہ اسکرین ہے آپ کی. جی تو یہ حیات احمدی کتاب ہے، یہ جو جناب مائنڈ روسٹر میر صاحب کے بلاگ سے میں نے ڈاؤن لوڈ کی ہے، تو اسی کا یہ پیج نمبر 89 ہے، اور یہ نام بھی پڑھ سکتے ہیں آپ لوگ. تو اس کے اندر لکھا ہو کہ ایک مرتبہ مرزا صاحب اور سید محمد علی شاہ صاحب تلاش روزگار کے خیال سے قادیان سے چلے گئے. قلعہ نور کے قریب ایک نالے سے گزرتے ہوئے مرزا صاحب کی جوتی کا ایک پاؤں نکل گیا، مگر وہ اپنے رنگ میں ایسے مستغرق اور محو تھے کہ انہیں معلوم بھی نہ ہوا جب تک میرے بھائی ایک منٹ یہ جا کر یاد نہیں کرایا گیا. یہ لفظ محو نہیں ہے، اردو پہلے پڑھنا سیکھنے میرے بھائی اعتراض کرنے سے. غلطی کو چھوڑیں جو بھی آپ غلطی کو بھی چھوڑیں، آواز کو بھی چھوڑیں، آپ کے اعتراض کو چھوڑیں پھر. اچھا کیا اعتراض ہے اس کے اوپر میرے بھائی؟ اعتراض یہ کہ آپ کا نبی کیسا ہے، آپ کا مہدی کیسا ہے، جس کو پتہ ہی نہیں چلا کہ اس کی چپل اتر گئی ہے اور وہ اچھا یہ اعتراض ہے. میں نے
वन विलिंग करते अच्छा, हुए क्या इतराज है जरा दोबारा दोहराएं थोड़ा सा जरा आवाम की सुन ले जरा है जी क्या जबरदस्त इतराज आपने किया है जरा इतराज दोबारा दोहराएं इतराज ये है कि एक चप्पल उतार के जनाब उतर गई थी तो ऐसे ही सीधे मुंह उठा के चलते रहे ठीक पता ही नहीं चला अच्छा ये इतराज है आपका जी और इतराज अगर इसको जज़ाकअल्लाह आपने आपने स्क्रीन शेयर कर दी अब मैं आप मुझे ये बताएं मेरे भाई जज़ाकअल्लाह जी आपने सवाल कर दिया है इसका जवाब भी कोई दोस्त देंगे आप मुझे ये बताएं कि आज आपने जो हमारा प्रोग्राम का जो पहला हिस्सा था वो सुना है आपने अगर ना सुना हो तो नहीं ये तो कोई बात नहीं है मेरे भाई आप इस तरह की मेरे हमारे साथ हमारी स्ट्रीम में आके इस तरह की बातें ना करें ये जो है ना इस तरह की बातें ये जो है वो फेक आईडी से आपकी गालियां मेरी बात से नहीं ये देखें मेरे भाई ये प्यारे भाइयों ये हालत है इन लोगों की इस्लामी इखलाक इन लोगों के करीब से फटक कर नहीं गुजरे अगर ना सुना हो तो भाई मोहतरम हम कोई आपके यहाँ मुलाजम तो नहीं बैठे हुए क्या हमारे ऊपर रोब झाड़ रहे हैं हमने कोई आपके पैसे तो नहीं देने क्या हमारे ऊपर रोब झाड़ रहे हैं जी बहरहाल जी मीर असली मीर भाई आपने इतराज सुन लिया उनका आपकी वेबसाइट से किताब उठा के ले आए थे मोहतरम क्या जबरदस्त इतराज किया उन्होंने जी जी इनके एतराज ऐसे ही होते हैं जो इनके बाबों ने किताबें लिखी हैं वो ये कभी पढ़ते नहीं जैसे मैं वो एक जो शिया दोस्त आए थे उनको भी समझा रहा था कि हम इनको आईना इसलिए दिखाते हैं कि हम पर इतराज़ करने से पहले अगर ये अपने बाबों की किताबें पढ़ें तो फिर उन पे पहले वही फतवा लगाए ये हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम पर इतराज़ करते हैं जी वो इतने मुस्तगरक थे कि उनको पता ही नहीं चला तो वो नबी कैसे हो सकते हैं वो मैदी कैसे हो सकते हैं ये इनके मियार हैं कुरान करीम में अल्लाह ताला फरमाता है कि जो हज़रत रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुनकर हैं वो जो बातें करते हैं वही बातें उनसे पहले अम्बिया के मुनकर भी करते रहे हैं वो क्या थी वो अपने मनगढ़ंत मियार बनाते थे वो कहते थे कि ये कैसे नबी हो सकता है जो बाजारों में फिरता है और रोटी खाता है पर ये तो नबी नहीं हो सकता जो नबी है वो बाजारों में नहीं फिर सकता और ना ही वो रोटी खा सकता है ठीक है तो इस तरह के मियार इनके हैं जी नबी का नाम मुरक्कब नहीं हो सकता जी नबी वो है जो जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे जिसने वहां मिराज वाले दिन नमाज पढ़ी यानी कि कुरान अल्लाह ताला ने आखिरी शरीयत भेजी क्यों आखिरी शरीयत भेजी क्यों इसकी हिफाजत का वादा लिया इसलिए कि कभी कुरान का नाम ना लेना कभी कुरान से कोई बात ना करना कभी कोई उसूल कुरान में से ना लेना कभी कुरान अगर कोई पेश करे तो उससे बात ना करना बहाने गढ़ना कि हम कुरान से बात नहीं करेंगे हम मिर्जा गुलाम अहमद कादरी अलैहिस्सलाम की किताबों से बात करेंगे तो ये कुरान अल्लाह ताला ने क़यामत तक महफूज इसीलिए रखा हुआ है कि कुरान फुरकान है कुरान सच्चे और झूठे में फर्क करके बताता है तो कुरान में जो सच्चे और झूठे के मियार बयान किए हुए हैं ये हमारे सामने इसीलिए तो पेश नहीं करते कि इनको पता है कि अगर हम ये मियार पेश करेंगे तो इसके मुताबिक तो हजरत मिर्जा गुलाम अहमद कादरी अलैहिस्सलाम बिल्कुल सच्चे साबित हो जाएंगे इसलिए अपने पास से मियार गाड़ लो कि नबी जो है वो जी ये बंदा कैसे नबी हो सकता है ये तो बाजारों में फिरता है तो अगर मुस्तगरक होने से कोई बंदा नबी नहीं रहता तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में ऐसे वाकयात आते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिसाल के तौर पर नमाज पढ़ाई तो उसमें से एक रकात कम या कम पढ़ा दी तो साहबा ने पूछा कि नमाज बदल गई है तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया नहीं बदली तो नहीं तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साहबा ने अर्ज की तो आपने नमाज तो फिर इस तरह पढ़ाई है तो आपने फरमाया कि मैं भी तुम्हारी तरह इंसान हूं जिस तरह तुम भूलते हो इसी तरह मैं भी भूल जाता हूं जी इसी तरह और बहुत से वाकयात हैं मिसालें तो फिर जितनी चाहे हम दे सकते हैं असल मकसद यही बताना है कि जब भी आप मनगढ़ंत मियार बनाएंगे उसका नतीजा हमेशा बुरा निकलेगा उससे नतीजा ये निकलेगा कि आप जिनको सच्चा मुंह से कहते हैं उनको भी आपको झूठा मानना पड़ेगा अगर आपका ये मियार मान लिया जाए कि जो बंदा भूल जाए वो नबी नहीं हो सकता तो फिर रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत से इनकार करना पड़ेगा फिर आप कहते हैं जी आप रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मिसाल क्यों देते हैं वो मिसाल इसलिए देते हैं कि आप हजरत मिर्जा गुलाम अहमद कादरी अलैहिस्सलाम के मुनकर हैं और हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानने का झूठा दावा करते हैं इसलिए आपको उनकी मिसाल देते हैं जिनको आप सच्चा मानते हैं उसी की मिसाल आपको देंगे लेकिन आपको वो भी नहीं पसंद इसलिए कि जब हम मिसाल देते हैं तो आपका असूल या गलत साबित हो जाता है या आप झूठे साबित हो जाते हैं तो आप ये तो नहीं मानते कि हाँ अब मुझे हक का पता चल गया है मैं हक को मान लेता हूं आप हमें
हमारा ही वो रास्ता बंद करना चाहते हैं कि तुम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी मिसाल ना दो। ये बहुत अच्छा तरीका आपने सोचा है, लेकिन ये तरीका यहाँ चलने वाला नहीं है, ये कहीं और जाके चलाएं। हम तो हक पेश करते हैं, जो गलत फहमी आपको मौलवी ने लगा दी है वो दूर करने की कोशिश करते हैं। अगर नहीं होती तो जिस तरह अल्लाह ताला ने लिखा हुआ है आपके मुकद्दर में, वो अल्लाह जाने और अल्लाह का काम जाने, हम कोई आपके खिलाफ कोई इस तरह की बात तो नहीं करेंगे। हम तो सिर्फ आपकी हिदायत की दुआ ही करेंगे और हक को वाजे करने की कोशिश करेंगे। बहुत शुक्रिया जी, जज़ाकल्लाह। अच्छा, इससे पहले कि मैं हमारे दोस्त आए हैं अल्लाह लोग के नाम से उनके तरफ जाऊं, ये बाबा जी को मैंने दोबारा ऐड किया है। जी बाबा जी, भाई मेरा आपसे अच्छा ये सवाल है, एक मिनट मेरे भाई, मेरा सवाल पहले एक मिनट मेरे भाई, मेरा एक सवाल है, मैं पहले सवाल मेरा पहले सुन ले, जवाब दें, फिर आगे बात करेंगे। मुझे पता है आपकी जो सवालात हैं वो सारी उम्र ख़त्म नहीं होंगे, और मैं कहा करता हूँ, कल भी मैंने किसी को कहा था, यही आप जैसे ही एक साहिब थे, हमारे प्यारे नबी हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया था एक ख़ास आदत के बारे में, कि वो जो आदत है बाद लोगों की, वो मट्टी ही जो है वो उनकी दूर करती है। तो बहरहाल ये मेरा सवाल पहले सुन लें, सवाल ये है, अब आप बाबा जी भाई मैंने आपको दोबारा ऐड किया है, मेरा सवाल ये है कि आपके नज़दीक अगर किसी कोई शख्स अगर मुस्तगरिक हो जाए और उससे चले जी गलती हो जाए, वो नबी नहीं हो सकता, तो क्या आप ये सलीम मीर भाई ने अभी मिसाल दी हमारे प्यारे नबी हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, तो क्या आप अब हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत का अब लाइव खुदा ना खास्ता माज़ला इनकार करेंगे, नंबर एक। दूसरा बात ये है कि मोहतरम भाई, आपके नज़दीक आपके जो मेयार हैं उनके नज़दीक कोई कातिल नबी हो सकते हैं क्या? तीसरा से ये है कि क्या कोई ऐसा शख्स जो बोल ना ठीक सकता हो, लुकनत वाला हो, है जी, वो नबी हो सकता है? और आखिरी सवाल ये है कि ऐसा शख्स जो कि डाका डाल दे किसी दूसरे की मलकियत के ऊपर, वो आपके नज़दीक आपके मेयारों, मेरे मेयार नहीं, आपके मेयारों के मुताबिक ये वो नबी हो सकता है? जी बाबा जी भाई। अच्छा, जवाब तो दे दी ये माइंड रोस्टर साहब ने कि जी मुस्तगरक थे जनाब मिर्ज़ा कादियानी साहब, है ना, मुस्तगरक थे, तो इस वजह से यानी कि पता नहीं चला उन जनाब को। अच्छा, तो सही अहादीस बल्कि मुतवातिर अहादीस के अंदर आया है और सही हैन में भी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक जूते में चलने से मना फरमाया है, तो ये कैसा नबी हो गया जो? मेरा सवाल ये नहीं है जनाब, ये जो है ना, ये कैसा नबी हो गया वो हमने आपको पहले बता दिया है कि ये कैसा नबी जो है ना, कैसा नबी हो गया, वो तो कुरान पाक भरा पड़ा है। जसलीम मीर भाई ने भी कहा ये कैसा नबी है, ये तो बाजारों में चलता है, कैसा नबी है, ये तो रोटी खाता है, ये कैसा नबी है, ये तो खाना खाता है, ये कैसा नबी है जो कोई इंसान है? ये भी इतराज़ हुआ कि भाई अगर किसी ने नबी आना था तो कोई फरिश्ता क्यों नहीं नाजल हुआ? जी शेख मुबारक भाई, आपने कुछ कहना है? नहीं नहीं, आप फतेह इस्लाम भाई को मौका दें। जज़ाकल्लाह। अच्छा, तो चले फतेह इस्लाम भाई मुख्तसरन, क्योंकि दो से इज़हार कर रहे हैं। जी जज़ाकल्लाह। जी जी, बस मैं इन साहिब को सिर्फ इतनी तवज्जो दिलाऊंगा कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को जब हजरत खिजर से मुलाकात के लिए भेजा गया था तो जाके जरा वो अपनी तफसीर खोल के हमें पढ़ के तो सुनाएं कि वहां पे किस चीज को भूल गए थे, फिर लौट के वापस आए थे, किस चीज में महव थे उस टाइम जब अपने कदमों के निशान वापस ढूंढते हुए वापस पहुंचे थे, और फिर उन्होंने वहां पे आके देखा अच्छा ये इस जगह का इशारा दिया गया था हमें। वो तो मछली भूल गए थे, जिस मछली का जिस खाने का जिक्र मिलता है, जरा वो तफासीर पढ़ के तो बताएं। अगर कुरान करीम के उस मयार को आप कबूल नहीं करना चाहते जो कुरान ने पेश किया किसी की सदाकत का, और खुद साख्ता मयार पे अपने मर्जी के पैमाने बनाने हैं, तो फिर ये तो नहीं चलेगा कि पैमाना मेरी दफा कुछ और हो जाए और आपकी दफा कुछ और हो जाए। अमीर की दफा कानून पाकिस्तान का बदल सकता है, अल्लाह का नहीं बदल सकता। आपने तो लगता है अल्लाह के कानून को भी पाकिस्तान के कानून के बराबर ला के खड़ा कर दिया कि अमीर की दफा और हो जाए, गरीब की दफा और हो जाए। खुदा ताला कह रहा है फैसला करो अल्लाह के नाजिल करदा कलाम के मुताबिक। बिल्कुल जी फतेह इस्लाम भाई, जज़ाकल्लाह। जी बाबा जी भाई, ये हजरत मूसा अलैहिस्सलाम आपके नज़दीक जिन्होंने, जिनको ये कहा गया था, बाकायदा हदायत थी, इंस्ट्रक्शन थी कुरान पाक के मुताबिक कि वो जो मछली जहाँ पे जाएगी ना वहीं पे तुम्हें वो शख्स मिलेगा, इसके बावजूद वो वहाँ से भूल गए
قرآن پاک نے ڈھونڈنے کا لفظ استعمال کیا ہے, تو اب آپ صرف یہ بتا دیں, باقی سب واقعہ پتہ ہے, ادھر ادھر نہیں جانا, رائٹ لیفٹ نہیں جانا, صرف یہ بتائیں حضرت موسیٰ علیہ السلام بابا جی آپ کے نزدیک اب نبی رہتے ہیں یا ابھی لائیو انکار کریں گے آپ؟ موسیٰ علیہ السلام کی نبوت میں کوئی شک نہیں ہے مجھے, وہ لگے نبی ہیں, میرے بھائی وہ تو بھول گئے تھے, مگر آپ کے معیار کے مطابق, میرے بھائی نہیں میری بات سنیں, وہ قرآن پاک کے مطابق تو وہ نبی تھے, ہم قرآن پاک کی بات نہیں کر رہے, ہم بابا جی کے معیار کی بات کر رہے ہیں جن کے مطابق اگر کوئی نبی اس سے کوئی غلطی ہو جائے تو وہ نبی نہیں رہتا. اب یہ بتائیں آپ کے نزدیک حضرت موسیٰ علیہ السلام نبی ہیں یا ابھی لائیو انکار کریں گے؟ میں نے کہہ دیا کہ موسیٰ علیہ السلام نبی ہیں, اور جو سورہ کہف کے اندر جی جزاک اللہ پیارے بھائیو, آپ نے دیکھا یہ ان لوگوں کی حالت ہے, اپنے معیار ایسے بناتے ہیں, جب پکڑے جائیں تو پھر وہ نا وہ پھر بھی جو ہے وہ اپنے معیاروں کے ذریعے, بلکہ یہ کہنا چاہیے اپنے معیار ان کو جھوٹا لائیو ثابت کر دیتے ہیں الحمدللہ.